हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू फैल्कन विंग्स। आज की जो प्रॉब्लम है वो ये है कि करिश्मा में आप देखते होंगे कि एक बॉडी में अलग से अनोइंग नॉइज़ आती रहती है, और वो किस चीज़ की नॉइज़ होती है इसे हम लोगों को पता आज करना है और उसे फिक्स करना है कि जर्क वगैरह में जब हम जाएं तो वो एक अजब सी जो नॉइज़ आती है करिश्मा में, आपने गौर किया होगा कि बहुत मतलब अलग टाइप का लगता है, जैसे कोई फाइबर का पार्ट्स या फिर कोई लोहा से लोहा टकराने की आवाज़ आती है, इस तरह की कुछ साउंड आती है। तो उसे हम लोगों को फिक्स करना है। अभी तो ये रोड बहुत मतलब क्लियर है तो इसमें आपको ये पता नहीं चल पाएगा, लेकिन जैसे ही हम ख़राब रोड में जाएंगे तो ये नॉइज़ आपको पता इजीली चल पाएगी। जैसे अभी मान लीजिए कि हम गाड़ी चला रहे हैं और देखिए अभी मैं आपको गाड़ी बंद करके दिखाता हूँ। अभी चैन के नॉइज़ के अलावा और कोई आपको नॉइज़ अलग से नहीं पता चल रही होगी, लेकिन जैसे ही हम लोग ख़राब रोड पे गुजरेंगे तो ये नॉइज़ आपको ईज़िली पता चल जाएगी। तो इसके लिए मैं अपने माइक को ख़ास उस जगह पे लगा रहा हूँ, मतलब चैन के पास से ज़्यादातर ये आवाज़ आती है। तो मुझे लगता है कि जो इसका जो चैन का जो कवर होता है वो कवर से ये साउंड आपको मतलब सुनाई देती है, तो उसको हम लोग फिक्स करेंगे। पहले मैं चेक करता हूँ माइक को उस जगह पे लगा के कि एग्जैक्टली ये नॉइज़ वहीं से आती है कि नहीं। आप लोग भी इस चीज़ को गौर कीजिएगा। तो आई होप आप लोगों ने आवाज़ तो सुन ली होगी इसकी। अब मैं आपको एग्जैक्टली बताता हूँ कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है, ठीक है। तो ये देखिए, ये हमारी गाड़ी है और इसका जो ये पोर्शन होता है ये आप देख पाइएगा। तो ये जो चैन गार्ड है हमारा, तो ये आवाज़ करता है, ठीक है। अब ये क्यों आवाज़ करता है इतना, तो ऐसे आपको पता नहीं चल रहा है, लेकिन आप जब देखेंगे जब जर्क होता है तब ये आवाज़ करता है। तो ये पूरी तरह फिक्स नहीं किया गया, इसमें बहुत सारे ऐसे पैनल्स होते हैं जिसे फिक्स करना पड़ता है अपनी जगह पे। ये देखिए, ये आवाज़ आ रही है और इसी तरह से यहाँ से भी एक आवाज़ आती है, ठीक है। तो ये फिक्स नहीं होने की वजह से ये आवाज़ सुनाई देती है। तो इन चीज़ों को हमें फिक्स करना है। अब ये कैसे फिक्स होगा, इसके लिए हमें व्हील को खोलना होगा। होता क्या है कि जब भी हम सर्विसिंग में गाड़ी देते हैं तो ज़्यादातर लोग जल्दबाजी में क्या करते हैं कि इसे खोल लिया और चैन साफ़ करने के लिए पूरा मतलब, और इसे खोल करके वापस इसी जगह से लगा देते हैं, जिसमें आपने देखा होगा कि ये जो स्क्रैचेस आपको दिख रहे हैं वो यहाँ शॉकर के जो एरिया होता है शॉक एब्जॉर्बर का, उसमें टकराने की वजह से जो खींच के निकाला जाता है उसमें ये स्क्रैचेस पड़ जाते हैं। तो इसे खींच करके नहीं निकालना है, थोड़ा सा मेहनत करना है हम लोगों को क्या करना है कि इस व्हील को पूरा खोलना है, व्हील को अलग कर देना है और इसके अपोजिट साइड से, यानी कि इस तरफ से, इसके अपोजिट साइड से हम लोगों को इसे फिक्स करना है। यहाँ से देखिएगा अगर आप, तो नीचे कुछ पैनल्स वगैरह के गैप आपको दिखेंगे, ठीक है। ये जो गैप्स आपको दिख रहे हैं, तो ये वाला जो है ये अंदर में फिक्स होना चाहिए था, वो फिक्स नहीं हुआ, वो बाहर ही रह गया। तो ये होता क्या है कि साइड से जब इसे ज़बरदस्ती मतलब फिक्स करने की कोशिश की जाती है तब ये वाली प्रॉब्लम होती है। अभी हम लोग क्या करेंगे कि अभी हम लोग वापस घर चलते हैं, वहाँ पे व्हील को पूरा खोलेंगे और इसे दोबारा से फिक्स करेंगे, ठीक है। और उसके बाद फिर से ये जो नॉइज़ है, जो नॉइज़ आ रही है, ये फिक्स हो जाएगी। उतना आवाज़ तो आती ही है चैन टकराने की, लेकिन उतना ज़्यादा अनवाइंग नहीं रहेगा जो पोजीशन अभी है, जैसा कि आपने सुना, ठीक है। तो आई होप ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। हम इसे फिक्स करते हैं चल के। तो इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी कुछ टूल्स की। ये हम लोगों का टूल बॉक्स है और एक ये रैचेट टूल किट है जिसमें सॉकेट्स हैं और इसका एक रैचेट गियर रेंच है। तो इसकी मदद से हम लोग व्हील को खोलेंगे और इसे फिक्स करेंगे। ये जो करिश्मा है ये हमारे भाई की करिश्मा है जिनका चैनल Star 7 ट्रैवलर है, ये आप देख पा रहे हैं।
इनके चैनल का भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, उनको भी आप फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये ट्रैवलर हैं जो बहुत जगह घूमते हैं और हमें अलग अलग जगहों की जानकारी देते हैं। उनसे भी आप जुड़ करके रहिए, सब्सक्राइब कीजिए उनके चैनल को और उसे भी शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के बीच। और उनके चैनल से भी आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी टूरिंग से रिलेटेड, ठीक है। और जो ट्रबल शूट की प्रॉब्लम होती है वो तो मैं फ़िक्स आपके लिए कर ही देता हूँ। तो चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं इसे फ़िक्स करने की ओर। धीरे धीरे मैं इसे फ़िक्स करता हूँ और कुछ कुछ शॉर्ट्स आपके लिए डालता जाऊँगा ताकि आपको इसे फ़िक्स करने का एक आइडिया मिल जाए, ठीक है। तो फ्रेंड्स, इस इशू को फिक्स करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी कुछ टूल्स की, जिसमें एक हमारा गियर रैचेट रेंच है और एक 22 mm का सॉकेट है, एक 19 mm का सॉकेट है, एक 10 mm का सॉकेट है और एक 10 mm का साइड रेंच और एक स्क्रू ड्राइवर मैंने रख लिया है, ठीक है। तो इन चीज़ों की मदद से हम व्हील को खोल करके और जो चैन का जो कवर है उसे एडजस्ट कर पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं इसे ओपन करना। तो व्हील को ओपन करने के लिए सबसे पहले हमें 22 mm का ये सॉकेट लेना है और इसे फिक्स कर देना है इस रैचेट गियर पे। ये हो गया फिक्स। और रैचेट गियर को चूँकि हमें एंटी क्लॉकवाइज घुमाना खोलने के लिए, तो इसे इस तरह से हम सेट कर लेंगे और इसे हम ओपन करेंगे। उसी तरह से आपका लेफ़्ट वाला बोल्ट खोलने के लिए हमें 19 mm का सॉकेट को अपने रैचेट पे लगा लेना है। ये फिक्स हो गया और इसे भी हम एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे। व्हील को निकालने से पहले एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि 14 नंबर के साइड रेंच से आप इसे खोल सकते हैं। ये ब्रेक आपको, अगर आपका ड्रम ब्रेक है तो इसे लूज़ करना पड़ेगा। डिस्क ब्रेक वाला तो डायरेक्ट आपका बाहर आ जाता है, कैलिपर सिर्फ वहाँ पे लगा रह जाता है, लेकिन ड्रम ब्रेक में इसे आपको खोलना होगा। ब्रेक वाले बोल्ट को ओपन करने के बाद ये देखिएगा आप, एक सपोर्टिव रड रहती है जो ड्रम को सपोर्ट करके रखती है, उसको आप, ये 12 नंबर का आप देख रहे हैं साइड रेंच, इससे आप ओपन कर सकते हैं। तो इसे हमें ओपन कर लेना है। ये ओपन करने के बाद जो बोल्ट्स वगैरह है वो वापस आप, अगर वहाँ चाहिए तो वॉशर और बोल्ट्स वहीं फंसा दीजिए ताकि वो मिसप्लेस ना हो। तो देखिए हम लोगों ने व्हील को अलग कर लिया है। अब असल इशू है इसको फिक्स करना है। तो ये देखिए, ये जो है ये हिल रहा है, लेकिन ये यहाँ की वजह से नहीं हिल रहा है क्योंकि ये आगे में सही से फिक्स नहीं है, उसके वजह से ये हिल रहा है। तो इसे हमें पूरा ओपन करना होगा। तो चलिए हम लोग इस साइड से इसके बोल्ट को ओपन करते हैं। तो ये 2 बोल्ट हमें खोलने हैं। पहला ये है 10 नंबर का बोल्ट और दूसरा अंदर के साइड में यहाँ पे 10 नंबर का बोल्ट है, आप देख पा रहे होंगे इसके अंदर में। तो ये भी बोल्ट हमें खोलना है, ये साइड रेंच से खुल जाएगा, उसके बाद हम इसे फिक्स कर पाएंगे। थोड़ा सा इसको खोलना डिफ़िकल्ट है, लेकिन आप ध्यान से खोलिएगा तो ये खुल जाएगा क्योंकि यहाँ पे स्पेस बहुत कम है इसको खोलने के लिए। दोनों बोल्ट खोल लेने के बाद हमें इसे ऊपर खींच करके निकाल लेना है। ये देखिए ये निकल गया हमारा चैन कवर। तो इसमें देखिए ये क्या होता है कि ये जो आप देख पा रहे हैं ये एरिया, ये देखिए ये खांचा बना हुआ है, इसी में जो नीचे वाला जो चैन कवर है वो फंसना चाहिए। अगर वो इस पर नहीं फंसेगा तो वही आवाज़ करता रहता है। उसी तरह यहाँ पर देखिए ये एक खांचा हुआ, एक दूसरा खांचा आप ये देखिए यहाँ पे बना हुआ, ये गैप है, इसमें मतलब फिक्स हो जाना चाहिए। उसी तरह ये पूरी लाइनिंग आप देख रहे हैं इस तरह से, ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये पूरा, ये अगर फिक्स रहेगा सही से तो ये आवाज़ नहीं करेगा। इसी चीज़ को हमें प्रॉपरली बैठाना है। इसको हमको प्लायर के हेल्प से थोड़ा सा दबा लेना है ताकि ये जो गैप इसमें बना हुआ है ये गैप कम हो जाए और ये अच्छे से फिक्स हो पाए। इसे आप ध्यान से अपने मतलब देख लीजिएगा कितना गैप बना हुआ है, क्योंकि वो टेढ़ा फिट होने की वजह से उसमें गैप बन जाता है। इसे प्लायर से आप ठीक कर सकते हैं।
इसको हम लोगों ने फिक्स कर लिया है। जो भी थोड़ा बहुत गैप ज़्यादा हो गया था उसे हमने प्लायर की मदद से एडजस्ट कर लिया है। अब इसको हमको क्या करना है कि वापस फिक्स कर देना है इसमें, और जो गैप्स वगैरह भरे हैं, और इसको ध्यान में इस तरह से लगाना है कि जो नीचे के जो पैनल्स हैं वो इसमें आप देखिए कि ये जो पैनल्स बने हुए हैं, मैंने पहले ही बताया था कि ये इसमें बीच में आ जाना चाहिए, जो नीचे वाला जो पैनल आ रहा है आपका, ताकि वो फिक्स हो जाए और आवाज़ ना करे। इसको हम साइड से पहले यहाँ पर मसाज करेंगे। ये आप देख रहे हैं, ये देखिए ये पैनल जिस तरह से बैठ रहा है, ये बाहर नहीं आता है। इसमें होता क्या, देखिए अगर इस तरह से बाहर आ जाएगा तो वो बजता रहेगा। तो ऐसा फिक्स करना है कि ये इसमें चला जाए। इसी तरह उसको भी फिक्स करना है, और ये वाला भी उसी तरह बैठेगा। चैन में फ्री है, कहीं फट नहीं रहा है, और इसे हम लोगों ने प्रॉपरली फिट कर लिया है। सही से अब इसमें बोल्ट हम लोगों को लगा देना है, और उसके बाद उम्मीद करते हैं कि आवाज़ नहीं करेगा। मैं एक बार फिर से दोबारा चेक कर लेता हूँ। बिल्कुल परफेक्ट बैठ गया ये। मैंने जिस तरह बोल्ट खोला था उसे वापस फिक्स करना है। साइड रेंच या सॉकेट रेंच किसी से भी जो आपको सुविधा लगे आप उसे टाइट कर सकते हैं। अगर आपको जल्दी करना है इसमें बहुत ज़्यादा टॉर्क इस्तेमाल नहीं कीजिएगा। ये साइड रेंच, ये जो रैकेट होता है इसमें बहुत ज़्यादा टॉर्क होता है। इसे हल्का टाइट कीजिएगा, नहीं तो वो आपका बोल्ट स्लिप कर जाएगा। इस जगह पर पहुँचने के लिए अगर आप साइड रेंच से ट्राई कीजिएगा तो ये बहुत मुश्किल होगा, लेकिन अगर इस तरह का टी अगर आप 10 नंबर का ले लेते हैं तो ये बहुत ईजीली यहाँ पे देखिए इसे फिक्स करें। आप यहाँ ला कर दिखाइए, ये देखिए बोल्ट को हमने यहाँ पे फंसा दिया है। इस जगह पे आपको बोल्ट दिख रहा होगा। अब हम लोग को सिंपली इस टी की मदद से यहाँ पर पहुँच करके इसे टाइट कर देना है। बहुत ज़्यादा फोर्स नहीं, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आएगा। ये पूरी तरह से फिक्स हो चुका है। अब सबसे डिफिकल्ट काम है हमें टायर फिट करना है। वापस हमें व्हील को लगाना है। इससे पहले हम थोड़ा सा इसके व्हील की सफाई कर लेंगे। ड्रम वगैरह में जो ड्रम ब्रेक का डस्ट जम जाता है। ये हमने हाल में सर्विसिंग कराई थी। अगर आप इसे बहुत दिन पर खोल रहे हैं तो इसे सैंड पेपर वगैरह से थोड़ा रगड़ करके इसे दोबारा फिक्स कीजिएगा। उससे क्या होगा कि आपका ब्रेकिंग परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा। थोड़ा सा गाड़ी को लीन करना होगा। उसके बाद मैं टायर फिट कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ आगे। देखिए अब ये प्रॉब्लम हम लोगों ने फिक्स कर ली है, तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो जर्क में आवाज़ आ रही थी वो अब कंपैरेटिवली कम हो जाएगी। पूरी तरह तो बंद नहीं होती है। करिश्मा में आप लोग भी जानते हैं थोड़ा आवाज़ रहता है। बॉडी का भी बहुत सारा मतलब फाइबर पार्ट्स का जो पैनल्स का आवाज़ है वो वाइब्रेट करता है, और कुछ मतलब मेटल पार्ट्स भी आवाज़ करते हैं। लेकिन हाँ, कंपैरेटिवली जो पहले आवाज़ आ रही थी बहुत ज़्यादा, वो कम हो जाएगी। एक बार हम लोग इसको टेस्ट कर लेते हैं चार्ज पे।
तो देखा आप लोगों ने कि ये प्रॉब्लम यहाँ से थी और ये प्रॉब्लम चैन गार्ड को अच्छी तरह से फिक्स करने से प्रॉब्लम दूर हो गई। तो इस तरह की बहुत सारी आवाज़ जो आती रहती है, आप ध्यान से अगर सुनिएगा कि आपकी गाड़ी में कहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है। गाड़ी को सिर्फ चलाने से नहीं होता है, उसे समझना पड़ता है। अगर आप उसकी प्रॉब्लम को समझिएगा तो फिर आप उसे फिक्स कर पाइएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही रहेगा। कल फिर किसी नए वीडियो को मैं शूट करूँगा और उसके बाद ट्राई करता हूँ आपके साथ जल्द से जल्द दोबारा कनेक्ट होने के लिए। तब तक के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं। थैंक यू।